आसमान में बहुत सारा फिश है, सब लोग आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा। ये मेरा दोस्त है, देख, ये इसने बहुत बड़ा बराकोड़ा पकड़ लिया। वो भी दोस्त है, उसने किंग फिश पकड़ लिया। मेरा राड ऐसे ही पड़ा हुआ है, वो देखते रहता है। देखते आगे और क्या होने वाला है।
هو ونیولې وای ما زه اختار سره خونې نسی لکه څنګه وړو چیرې وخی جوړ